सर्दियों में गर्म पानी छूने पर जो सुकून मिलता है वो ज्यादा देर तक तो नहीं टिकता, पर यार ठंडे पानी से तो लाख गुना बेहतर है, जिसके लिए हमें इस गीजर को अपने फॉसेट में फिट कर देना है। उसके बाद बर्तन से लेके सब्जियां वब्जियां चाहे जो धुलो।